कि क्या सूरत हाल है, इनका पेयर बनता है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो दोस्तों? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपका खिज़र और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल बार्नेस हाउस। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा जी, आज हम गए थे माशाल्लाह, अभी वापस आ रहे हैं सरप्राइज़ लेके। आज हमने 2 बार जो है ना ख़रीद किए, जिसमें से एक रिंग नेक मेल और दूसरा जो है ना कॉकटेल का मेल, वो भी येलो और वाइट कलर में, क्योंकि ये दोनों हमारे लिए बहुत ज़रूरी थे। हमारे पास जो पहले फ़ीमेल थी इंडियन रिंग नेक की, तो वो बेचारी अकेली थी और आगे ब्रीडिंग सीज़न आ रहा है। तो बच्चों का सीज़न है, तो ये चीज़ लाजमी ज़रूरी था हमारे लिए कि पेयर कंप्लीट करना, ताकि आगे जो है ना हम ब्रीड इससे ले सकें। तो इसलिए हमने सोचा क्यों ना 2 पेयर कंप्लीट किए जाए। एक मैंने जो है ना वाइट येलो कॉकटेल लिया, वो भी मेल में। आज 2 के 2 मेल ले आए हम, वाइट कॉकटेल मेल और दूसरा जो है ना रिंग नेक का मेल। माशाल्लाह अभी हमारा जो है ना सब के सब पेयर अभी कंप्लीट है। इंशाल्लाह अभी हमारा सारा ध्यान जो है ना इनकी ब्रीडिंग की तरफ होगा। और ब्रीडिंग बॉक्स भी हमने ले लिया, तो एक का पहले तो ऑलरेडी उसके अंदर केज के अंदर सेट है, लेकिन आज जो है ना इसका भी ब्रीडिंग बॉक्स हम लेके आए हैं साथ में। ये वो माशाल्लाह हमारा येलो वाइट कॉकटेल देखो, और नीचे हमारा रिंग नेक बैठा हुआ है मेल। एज से लगता तुझे ऐसा है कि ये इसकी जो है ना एज कंप्लीट है, लेकिन अभी जो है ना फीमेल के साथ छोड़ के देखेंगे कि क्या सूरत हाल है, इनका पेयर बनता है या नहीं बनता है। क्योंकि अक्सर जो है ना पैरट पेयर आसानी से जो है ना कंप्लीट नहीं करते, पेयर एक्सेप्ट नहीं करते एक दूसरे का। तो देखते हैं, माशाल्लाह देखने में तो दोनों हमारे हेल्दी हैं ये पैरट। ये वो बॉक्स हमने ले लिया रिंग नेक के लिए। बॉक्स भी हमने सोचा क्यों ना एक ही बार सारा ख़र्चा कर दिया जाए। तो बाकी देखते हैं, उम्मीद है अभी हमारा सारा ध्यान जो है ना ब्रीड की तरफ ही होगा, क्योंकि सारे के सारे पेयर कंप्लीट हो चुके हैं और ब्रीडिंग बॉक्स भी आ चुका है। अभी सिर्फ इनको जाके ना एवरी के अंदर रिलीज़ करना है और देखते हैं कि ये पेयर कंप्लीट करता है या नहीं। तो वीडियो यहीं पे एंड करते हैं, फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। यार जितने भी हमारी ब्लॉग पे या हमारे चैनल पे नए लोग आ रहे हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो एंड तक लाजमी देखा करें, ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक भी दोबारा पहुंच सके। फिर दुआओं में याद रखना, माह रमज़ान है, तो फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। ओके जी, अल्लाह हाफिज़। ये लगता भी मुझे हैंडटेम है, क्योंकि थोड़ा सा जो है ना डरता है। बाकी अभी देखें हाथ पे बैठा हुआ है। ये हम सज्जा शारजा में सज्जा है, वहाँ पे बर्ड मार्केट है और हर एनिमल मिलता है, तो वहाँ से हमने ढूंढ निकाला। लेकिन इरादा हमारा पूरा येलो लेने का था, लेकिन ये भी अच्छा है, चल जाएगा। हेड येलो है और बाकी वाइट है, तो देखते हैं कि इनके बच्चे कैसे आते हैं।